ज़बरदस्त बारिश हो रही है जी। रियाद में आजकल बारिशों का अच्छा सीज़न लगा हुआ है और माशाल्लाह अच्छा मौसम बना हुआ है। अभी नमाज़ पढ़ के आए हैं। काफ़ी नमाज मगरिब की पढ़ने गए तो मौसम नॉर्मल था। नमाज पढ़ के जैसे निकले तो बारिश शुरू हो गई। तो बहुत ज़्यादा बादलों की गरज है, तो अच्छी खासी बारिश हो रही है। अल्लाह पाक हम सब पे अपना रहम और फजल करे।